याद किया है, कृपया अपना फोन रिसीव कीजिए। हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही अपने नाम की रिंगटोन बनवाने के लिए कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिखें। आप जिस नाम की बोलोगे उस नाम की रिंगटोन बना देंगे।